हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आज की नई वीडियो में। आप देख सकते हो ये हमारे पास नए टायर रखे हुए हैं और ये हमारे पास पुराने टायर रखे हैं। हम ये अब टायर बदलने वाले हैं। देखो हमारी मशीन का काम चालू हो गया है। अब हम इसमें टायर बदलने वाले हैं। ये देखो किचर किचर, बहुत ही शानदार वीडियो। और आप देख सकते हो हम टायर अभी बदलने वाले। बहुत ही मेहनती वाला काम करते हैं हमारे गणेश काका। वैसे तो ये हमारे चच्चा है, चच्चा। हम प्यार से इनको गाली देते हैं। अबे फेमस हो जाएगा गाइस। तो हम ये लट पकड़ते हैं। हाथ में लगाते हैं। पहन के क्यों आता तू? इसमें हम लगा रहे हैं ब्रेक ऑयल ताकि फट से लग जाए। ये ट्यूबलेस टायर है हमारा। ये हमारा लगाया नया वाला टायर और ये लगाई हमने मशीन और ये हमारा काम चालू। और ये हमारी मशीन घूमने लग गई, कचर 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 कचर। ये घूम गई और ये टायर फंस गया फट से। अब दूसरी बार लगाया हमने और ये फट से घचर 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 टायर फिट हो गया हमारा पूरा। अब भरते हम इसमें हवा। इसमें वाल बोलते वाल, एयर वाल, एयर वाल हमने नया लगाएंगे। ये डाली हवा, अब ये बजेगा धड़ाल से। अब इसमें फूटेंगे पटाखे, फट। फुटना बे। फट। वीडियो फिर एडिटिंग चालू कर।